हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। सुबह की शुरुआत करते हैं कोल्ड से। तो मैं ना इतना कोल्ड होता है, इतने गले में पेन था, मैं गले से मैंने आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। सच कहूँ तो मतलब इतना पेन, मैं उठ ही नहीं पाती। मतलब सुबह मॉर्निंग में 5 बजे मेरा अलार्म बजा, उसके बाद मैं दोबारा सो गई थी। बट फिर मम्मी आई कि तो स्कूल नहीं जा रही, कि मैं कहीं नहीं जाना है यार, घर बैठ के कुछ फ़ायदा नहीं है, घर बैठ के वैसे कुछ नहीं होने वाला। इससे बड़े स्कूल में जाके थोड़ा बहुत ये है कि हम स्कूल जाके थोड़ा एक्टिव से रहेंगे। तो बस फटाफट से मैं कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं करा था, मैंने काम कुछ नहीं किया। बस मैंने फटाफट से सब्ज़ी पड़ी थी रात की, चने की और आलू की, तो मैंने फटाफट से चावल बना दिए कि मैं चने की सब्ज़ी थोड़ा है अच्छे से, तो चावल का खाया जाएगा, क्योंकि रोटी बनाने की हिम्मत नहीं थी और गले में तब पेन था। गले फिर मैंने कहा चलो ठीक है, थोड़ा अपना तैयार होते हैं अच्छे से, तो थोड़ा बहुत क्या होता है कि माइंड में होता है ना, एक पॉजिटिव आती है, एक कॉन्फिडेंस आता है हम कपड़े से, हमारे मेकअप से, हमारे तैयार होने से। तो ये थोड़ा थोड़ा अलग लुक लगता है। बट फटाफट से मैंने करा मेकअप अपना स्टार्ट, और चाय से पहले उठ के मैं चाय पीते, क्योंकि चाय पीना बहुत ज़रूरी, गले में सब में आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। मेन बात तो यार, और मेरे हस्बैंड कहते तू स्कूल तो नहीं जाएगी ना, अगर तू स्कूल गई ना फिर देखना। बट ठीक है, मुझे स्कूल जाना था कि घर में कोई मतलब था नहीं, तो फिर फटाफट से मैंने लिप कलर लगाया। फटाफट से लिप कलर के बाद मैंने ये एक लिपस्टिक है, वो मतलब मेल्ट आ रही है, उसको लगाया मैंने फटाफट से। तो वो सिंदूर का भी काम करती है, दोनों काम करती है। बस हल्का सा लगाया उसको दोनों जगह, तो अच्छे से लग जाती है, उसे ज़रूरत नहीं पड़ती बार बार, फिर वो फैलती भी नहीं है। हाँ मतलब ख़त्म, मतलब पूरी साफ़ हो जाएगी, पर लेकिन ये कि मतलब इधर किसी चीज़ पे नहीं आती है। तो बस फटाफट से मैंने अपना मेकअप करा, और अभी गले में दर्द है मेरे, बट ठीक है थोड़ा कम है, थोड़ा रिलीफ है मुझे। तो फटाफट से मैंने बिंदियाँ लगाई, अपना मेकअप वेकअप करा, और फिर चली गई थी रेडी होने के लिए। बिंदी लगाई और बिंदी और गिर गई थी, दोबारा दोबारा बिंदी लेने गई थी मैं, तो फटाफट बिंदी लाए। शाम को मुझे ये था ना कि मैंने जो चावल थे ना, बहुत सारे थे ना, बचे थोड़ा सा बच गए थे। तो मैंने रात था, शाम को मैं चावल छोंकने हैं, सब्जी तो मैंने कोफ्ते बनाने थे। तो कोफ्ते मैंने फटाफट से, मेरे माइंड में था नहीं मैं कि क्या बनाऊँगी, बट मुझे तो ये था कि बस स्कूल पहुँच जाऊँ मैं, जिस हिसाब से मेरी तबीयत ख़राब पड़ती। बस फटाफट से मैं स्कूल जाकर, पर मेरी इतनी हालत ख़राब हुई स्कूल जाने के बाद, तो स्कूल से आने के बाद मैं भैया पड़ गई बिल्कुल ही। फिर शाम को जैसे तैसे मैंने हिम्मत करके रोटियाँ बनाई और कोफ्ते बनाए। कोफ्ते मैंने फटाफट से बना के रोटी बनाई, चावल फ्राई थे, चावल में से फ्राई करे, किचन साफ़ करा। बस आज के लिए इतना ही काफ़ी। अब मिलते हैं कल नेक्स्ट ब्लॉग में।